चल रेडी शुरू कर दे शुरू। थोड़ी थोड़ी सी कर दे एकदम दाढ़ी खाली कर देना छाड़ता रहो चौका चौका सा लंबा कर अरे बोल देंगे तो वही बोलना ना स्पीड पे चलता रहो यूं कुछ भी एक जगह नहीं करे सारी अपने आप समय चले तक जाओगी सीखो चलता रहो अपने आप ही नीचे तक कोई छोटी वो नहीं है सारा रेडी बना होगा कोई भी पीछे से चलता रहो साइड में चले जाओ मुंह है वो खाली करेगा ओए चलाना यो टूर लो चलता रहो मेरा पीछा होगा आका उड़ेगा वो अपने आप को आग लेवल पर कराओ वहाँ पे बैठेगा कोई तो सारा अपने आप बना देगा भीतर में इसके ऊपर का में बना लो ये क्या डाल रहे हो? इसका नाम दिखाइए, क्या नाम है इसका? ये है नर्चर ऑर्गेनिक्स की है ये साइलेज के लिए है मतलब 3000 क्विंटल के लिए 5 केजी नर्चर ऑर्गेनिक्स सबसे टॉप कंपनी है ये साइलेज के लिए क्या काम करेगी इसमें ये केमिकल ये इसमें फंगस वगैरह लगने देगी और इसकी क्वालिटी बढ़ाएगी और ये सब 3000 क्विंटल के लिए 5 केजी का अरे भाई ना लिया था एक आधा स्वाद काफी टाइम से यूज कर